एक छोटा आम का पौधा खेत के कोने में उगता है। हर दिन एक छोटी चिड़िया आकर उसे पानी पिलाती है। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर हरा भरा पेड़ बन जाता है। पेड़ पर मीठे आम लगते हैं और चिड़िया खुशी से खाती है। एक दिन तेज आंधी आती है और पेड़ की एक बड़ी डाली टूट जाती है। चिड़िया उदास होकर उड़ जाती है, लेकिन कुछ दिनों बाद नई कोंपलें निकल आती है। पेड़ फिर से हरा हो जाता है और चिड़िया वापस आकर उसमें घोंसला बना लेती है।